इधर दिखा दो जरा सा। हाँ, क्या कर रहे हो? सो रहे हो? हैं? यहाँ पे सो रहे हो यार? हैं? नीचे उतर के आओ, नीचे उतर के आओ। बताओ, तुम जो है हाईवे में लेन में गाड़ी खड़ी करके जो है तो सो रहे हो यार? हैं? और दूसरा कौन है, वो भी सो रहा है? क्यों? तुम क्लीनर हो, ड्राइवर हो, क्या हो? हैं? सीखते हो? हाँ, तो ऐसे जो है तो ये गाड़ी देखो कितनी गलत खड़ी की है यार। है?